एक कामिल शागिर्द रूहानी आदात को मजबूत करता है कामिल शागिर्दियत का अगला नागजीर अंसर रूहानी आदात या रूहानी मामूल में इजाफा करना है इल्म अलाहियात की तरह मामूलत के लफ्ज का भी एक मनफी मफहूम लिया जा सकता है लेकिन हम इनको सामने रखते हुए इन्हें दोबारा बयान करना चाहेंगे हम सबकी कुछ ना कुछ आदत है और हम सब इसी से जाने जाते हैं जो हम करते हैं हमारी आदत इस बात का तयन करती हैं कि हम कौन हैं और कैसी शख्सियत के हामिल हैं बहसीयत इंसान हमें रवायात और आदत को सीखने की जरूरत है जो हमें खुदा की राह में चलने के लिए मददगार होती है अगर हम सिर्फ अपने जहन की तश्कील पर तोज्जो दें तो हम कामिल शागिर्द नहीं बन पाएंगे यानी सिर्फ याद कर लेना या पढ़ लेना ही काफ़ी नहीं होता खुदा उनका कलाम हम में नज़र भी आना चाहिए हम आदात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते क्योंकि हम सिर्फ मुंतशिर दिमाग नहीं हैं बल्कि एक मुकम्मल शख्सियत है हम कलाम के बारे में तालीम और अकायद की तर्जमानी दो तरह के मामूल या आदात के जरिए कर सकते हैं इज्तमाही और इनफरादी इज्तमाहीदात वो आदात और रवायात हैं जो हम बहसियत कम्यूनिटी करते हैं यानी बतौर पूरे चर्च या शायद एक छोटे ग्रुप के तौर पर सबसे वाज आदत इबादत के लिए जमा होना है चर्च के इज्तम में मुसलसल हफ्तावार हाजिरी एक सेहतमंद शागिर्द की लाजमी खसूसियत है दीगर इज्तमी यादात में दुआया मीटिंग्स मुख्तलिफ मौके पर हदिया इकट्ठा करना या रोजा रखने के दिनों में मुख्त प्रोग्राम तरतीब देना क्या आपका चर्च या आपका छोटा ग्रुप इजमाई रूहानी आदात में हिस्सा ले रहा है रूहानी आदात को भी आपके जतीी शागिर्दियत के मंसूबे का हिस्सा होना चाहिए इसमें न सिर्फ शागिर्दियत की पहली दो इकसाम यानी बाइबल पढ़ना और अपने अकायद को कलाम के मुताबिक मजबूत करना शामिल होना चाहिए बल्कि इसमें दुआ रोज़ा बाकायदगी से हदिया देना तरीकों से खिदमत वगैरह भी शामिल होनी चाहिए सबसे मरकजी और जरूरी रूहानी आदत है दुआ मुसलसल बाइबल पढ़ने की तरह कोई भी चीज दुआ या जिंदगी की जगह नहीं ले सकती ने अपने शागिर्दों को जिनमें अब हम भी शामिल हैं मती की अंजील इसके छठे बाग की पांचवीं से पंद्रहवीं आयत में सिखाते हुए कहा और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की माने ना बनो क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठड़ी में जा और दरवाज़ा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा और दुआ करते वक्त गैर कौमों के लोगों की तरह बकबक ना करो क्योंकि वो समझते हैं कि हमारे बहुत बोलने के सबब से हमारी सुनी जाएगी बस उनकी मानंद ना बनो क्योंकि तुम्हारा बाप तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम किन किन चीजों के मुहताज हो बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो हमारी रोज की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को मुआफ किया तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर और हमें आजमाइश में ना ला बल्कि बुराई से बचा क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर माफ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको माफ करेगा और अगर तुम आदमियों के कसूर माफ ना करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर माफ ना करेगा खुदा उनके पाक कलाम के सुने और समझे जाने पर इसकी बरकत हो आमीन। इसमें बड़ी वजाहत से बताया गया है कि दुआ कैसे करें आज का पैगाम सुनने के बाद आप इस पूरे हवाले पर गौर करने में कुछ वक्त गुजारें खुदाओं की सिखाई हुई दुआ मांगें और इसे अपना लें जब आप खुदा की बादशाही के आने के लिए दुआ करते हैं तो दुनिया में उन मखसूस चीजों या बातों के लिए दुआ करें जहां खुदा की बादशाही की अशद जरूरत है और लोग मुश्किल में हैं चाहे वो कुदरती आफात हों या आजमाइशें जब आप अपनी रोज की रोटी मांगें तो खुदा को बताएं कि आपको किस चीज की जरूरत है जब आप माफी मांगें अपने मखसूस गुनाहों का एतराफ करें याद रखें यह काम सिर्फ आज ही करने का नहीं है बल्कि जिंदगी भर दुआ करने का अहद भी करें आमीन